फैक्ट नंबर 1, मधुमक्खी उड़ते समय 1 सेकंड में लगभग 200 से भी ज़्यादा बार अपने पंख फड़फड़ाते हैं। फैक्ट नंबर 2, स्लॉथ पूरा जीवन पेड़ की शाखा पे ही बिता देते हैं। फैक्ट नंबर 3, आर्माडिलो एक ऐसा जानवर है जिसका तबचा बुलेट प्रूफ होता है। फैक्ट नंबर 4, सफ़ेद रंग का बाघ पैदा होने के चांसेस 10,000 में से केवल एक ही होता है और ये सिर्फ भारत में पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 5, हाथी के बच्चे को 9 से 12 महीने तक उनको ये पता नहीं होता कि अपनी सूंड को पानी पीने में भी इस्तेमाल किया जा सकता है।